my head again. You had your heart set on me, but this feels like सो हाय वेनम आर्मी, आज का सीन है कि यार हम आ चुके हैं राइड पे। संडे राइड है एंड वी हैव 3 सुपर बाइक्स हेयर। दैट इज़ zx10r। हमारे पास 2 zx10r है। एक आपको ऑलरेडी पता है, एक के अंदर एरो का एग्जॉस्ट लगा हुआ है और एक है हमारे पास z900 जिसके अंदर ऑस्टिन रेसिंग का एग्जॉस्ट लगा हुआ है। ऑस्टिन रेसिंग तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें यार। मेहनत कर रहा है तुम्हारा भाई, तो देखते हैं सब कैसा रहता है। तो यार राइड के लिए निकलते हैं, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए आपको सिनेमैटिक शॉट्स एंड जितने भी गोप्रो फुटेज है पूरी दिखा देता हूँ ढंग से। एंड राइड का क्या सीन होने वाला आगे वो भी आपको पता चल जाएगा जल्दी। तो मिलते हैं यार आगे राइड पे। Yeah, it's our time to shine. Show that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stock. Drunk off the goose, yeah. Thinking that I'm too pop. Getting caught with a few thoughts cause I'm too lost. Off the speakers can't even handle me. Giving what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop, I'm motivated by enemies. Setting up shop so everybody remember me. And now I am not going through life regretfully. I'd rather work non-stop, what they call incessantly, then want some more job just to live life pleasantly. Already got lost in my mind, not a fantasy, I'm getting with a forgotten soul, so stop, drop and roll. You lost all control and pop off your ball. I got squat, I fold, I'm not bought, I'm sold. My stock rocks, it's gold. Hey, knock, knock, she home, it's shit, talk to close. I ain't stopping though, it's hip-hop, you know. Or is it rock and roll? I'm not dropping down, no, my pocket's grown. You can't stop the show, so get rockin' on. So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't never. So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't here to make friends. Yeah. I ain't never slowing down, keep on going till I'm down. No, I'm never slowing down cause we're blowing up now. I ain't never slowing down, keep on going till I'm down. No, I'm never slowing down cause we're blowing up. Cardboard's like a weapon, attack with no questions. In my own section and they still disconnected cause their mind's been infected and they're filled with objections. तो भाई हम पहुंच चुके हैं बिहारीगढ़ एंड सीन है यहाँ का। पकोड़े वकोड़े खा लिए सबने एंड हमारी वही बाइक्स नॉर्मल 10R, दोनों 10Rs, एक KTM, एक CBR एंड 1 z900। तो अभी हम वापस निकल रहे हैं यार। आई होप आप लोगों को सिनेमैटिक शॉट्स पसंद आ रहे हैं। देखते हैं आगे की कैसे सीन रहते हैं, मज़ा ही आने वाला है यार आगे तो। एंड और कुछ लोग आज से हो नहीं रहा है यहाँ, बस बकचोदी हो रही है। ये तो व्लॉग में जाएगा। आ जाएगा व्लॉग में। क्या पक दिया मैंने यार व्लॉग में। यार मेरे क्यों शॉट ले रहा है यार, लड़के पागल हो जाएंगे। वो साइलेंट व्लॉगिंग कर रहा है खड़े खड़े। साइलेंट व्लॉग ऐसे करते हैं बस। ये नहीं रहा हूं साइलेंट स्पाई व्लॉग। तो अब राइड खत्म होने वाली है, खत्म नहीं होने वाली है, एक नई राइड शुरू होने वाली है थानों की तरफ। पार्ट 2 आ रहा है। चलो चलो मैगी पॉइंट। चलो चलो बस अरे यार चले क्या? स्मूथ है यार, बहुत स्मूथ है, सूदिंग आवाज है। एक सेल्फी लेते हुए जाए भैया। रेव मारना भी नाउ। कान फाड़ दिए मेरे। तो लेट्स गो यार। चलो KTM भी थोड़ी बहुत लाउड है, काम चल जाएगा। चल जाएगा अभी चला लेंगे। और
हमारे फरद भैया एग्जॉस्ट के साथ कान फाड़ते हुए और जय भैया को एक लड़के ने पकड़ लिया है। सो राइट नाउ वी हैव द z900 विद अस एंड भाई एग्जॉस्ट की आवाज़ सुने बगैर कैसे जाने दे सकते बाइक को। मेरे कान के पर्दे फट गए ज़्यादा। अरे इतनी ज़्यादा लाउड है तो कुछ नहीं हुआ, आवाज़ सुन रहे थे भाई, बहुत लाउड है भैया। हाँ है कान। भैया भैया गाड़ी कितने की बड़ी पूछ रहे हैं? बढ़ गई बस भैया। अरे यार कानों में दर्द हो गया। तो भाई वापस आ चुके हैं राइड से, ऑलमोस्ट अब राइड पूरी ख़त्म ही हो गई है। तो हम निकलते हैं घर की तरफ। बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। एंड वहाँ पे z900 की फ्लेम्स देखने की कोशिश की जा रही है। मेरे को भी जाना है। तो कुछ कहना चाहेंगे राइड के बारे में आप? वेरी नाइस राइड, वेरी नाइस राइड। और मैंने सर्विस का टाइम भी आ गया ऑलरेडी 1000 किलोमीटर पूरे। तो ये है इनकी zx10r जो 2020 वर्जन है। तो यार राइड खत्म हो गया, अब कुछ बोलने को खास है नहीं, बस आप लोगों का सपोर्ट मिलता रहे और कुछ नहीं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels they come and go.